शेर और चिड़िया। गर्मियों के दिनों में जंगल बहुत सूखा हो गया था। तालाब सूख गए थे और नदी का पानी भी कम हो गया था। जंगल का राजा शेर बहुत प्यासा था। वह इधर उधर पानी खोजता रहा, लेकिन कहीं पानी नहीं मिला। थककर वह पेड़ के नीचे बैठ गया और बोला, ओह, इतना बड़ा जंगल है, लेकिन मुझे एक बूंद पानी भी नहीं मिल रहा। तभी पास की डाल पर बैठी एक छोटी चिड़िया ने शेर की आह सुनी। चिड़िया बोली, राजा जी, दुखी मत होइए, मैं आपको पानी तक ले चलती हूं। शेर ने आश्चर्य से चिड़िया को देखा और कहा, तुम इतनी छोटी हो, तुम मुझे कैसे मदद कर सकती हो? चिड़िया मुस्कुराई और बोली, छोटा होना कोई समस्या नहीं है। मुझे एक जगह का पता है जहां पेड़ की जड़ों में साफ पानी जमा है। वह उड़ते उड़ते आगे चली और शेर उसके पीछे पीछे चला। थोड़ी देर में चिड़िया शेर को एक छोटे तालाब तक ले आई। शेर ने जैसे ही पानी देखा, तुरंत पी लिया और उसकी प्यास बुझ गई। शेर ने खुशी से कहा, धन्यवाद छोटी चिड़िया, आज तुमने मुझे सिखाया कि छोटे भी बड़े की मदद कर सकते हैं।